We nurture with care, developing the vision and determination. We shape the future of the nation. We are Great Men International School. अनूपपुर जिले में 3 दिनों से हो रही बारिश से जहां जनजीवन अस्त व्यस्त है, वहीं किसानों से खरीदी गई धान का खुले में भंडारित कर बरबसपुर विभागीय अधिकारी और सोसाइटी प्रबंधक की लापरवाही से 10,000 क्विंटल से अधिक धान की बोरियां बारिश से गीली हो गई हैं। कुछ बोरियां अब भी पानी के जमाव में भीगकर सड़ने की कगार पर हैं, जिसको लेकर कर्मचारियों का कहना है कि बिजली के अभाव में यह हालत बनी हुई है। ग्राम पंचायत स्तर पर बिजली की आपूर्ति के कारण बोरियों की सिलाई नहीं हो सकी और ना ही उनका भंडारण। जब नान गाड़ी नहीं भेज रहा है, नान बोरा नहीं दे रहा है, फटा फटा बोरा दे रहा है, मिलर से उसका आंतरिक संबंध है। खराब बोरा जो यहाँ 10 रुपये में बोरा मार्केट में मिल जाता है, वो 43 रुपये में बोरा नान दे रहा है। मिली भगत नान की है। नहीं, इसमें ये बताइए, जो मौसम के मार के कारण जो किसानों की धान बर्बाद हुई, उसकी जवाबदार कौन होगा? यहाँ पर कोई व्यवस्था क्यों नहीं है? यहाँ पर वो जितनी व्यवस्था है तिरपाल की उतनी है, और बाकी तो किसानों की ज़बरदस्ती है कि एक साथ 1000 बोरा ले आएंगे तो क्या करेगा संस्था। यहाँ पर कोई अधिकारी मौके पर आया, कोई पर यहाँ पर मौका निरीक्षण करने के लिए? उप पंजीय के आया। हाँ। कहीं कल भेजते हैं गाड़ी, आज 4 दिन हो गए, एक तो गाड़ी नहीं आई है। 10 दिन से गाड़ी नहीं आ रही तो परिवहन कहाँ से होगा? परिवहन न होने के कारण इतना भीड़ लग रहा है। 31 दिसंबर से शुरू हुई बारिश में खुली कैप पर असुरक्षित रखी गई धान की सभी बोरियां बारिश की बौछार में गीली हो गईं। विभागीय जानकारी के मुताबिक जिले में खरीफ उपार्जन के लिए 20 केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें 9 केंद्रों पर उपार्जन के साथ साथ भंडारण की व्यवस्था भी की गई है। इनमें अनूपपुर कृषि उपज मंडी अंतर्गत 2 स्थानों कृषि उपज मंडी परिसर और बरबसपुर ओपन कैंप पर खरीदी और भंडारण के रूप में शामिल है। साथ ही जिन स्थानों पर गोदाम की व्यवस्था नहीं है, उन उपार्जन केंद्रों से धान खरीदी कर बरबसपुर ओपन भंडारण कैंप पर परिवहन कर लाया जा रहा है, जिसमें बरबसपुर ओपन कैंप पर अब तक 758 पंजीकृत किसानों में से 325 किसानों द्वारा 11,902 क्विंटल धान की खरीदी की जा चुकी है। धान पानी की वजह से सब सड़ रहा है। किसान यहाँ कोई अधिकारी है नहीं, किसान क्या करे, ला के सबका रखे हैं अपना अपना धान। यहाँ पर कोई व्यवस्था नहीं है? कोई व्यवस्था नहीं, कोई अध्यक्ष नहीं है, कोई अधिकारी नहीं है, कोई नहीं है यहाँ, कोई देखने वाला नहीं है। काफ़ी जगह पूरी धान फूल गई है, पानी में डूबी हुई है। पानी घुटना पानी भरा हुआ है पूरे सोसाइटी में। यहाँ पर कोई अधिकारी वगैरह कोई आए? परिवहन गाड़ी भी नहीं आ रही, कोई कहाँ से भेजेगा। लाखों बोरी धान इस बरसात में खराब हो गया। इसे देखने अभी तक ना तो कोई अधिकारी पहुंचा और ना ही कोई जनप्रतिनिधि। अनूपपुर से विजय उर्मलिया, सागर टीवी न्यूज। We nurture with care, developing the vision and determination. We shape the future of the nation. We are Great Men International School.